फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं कैरमल पुडिंग। इसके लिए हमें चाहिए 3 eggs, 1 can evaporated milk, 1 can sweet condensed milk and 2 teaspoons of vanilla extract। फिर उसके बाद हम ये सब अच्छे तरीके से विस्क कर लेंगे। ओके गाइस, अब हम बनाएंगे हमारी कैरमल। इसके लिए सिर्फ हमें चाहिए हाफ कप शुगर एंड 1/4 कप वाटर। और फिर इसको हम फ्राइंग पैन में रख के अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। ये खुद ही बॉईल होगा और खुद ही सारा प्रोसेस होगी, आपने बिल्कुल भी इसको टच नहीं करना। जैसे ही ये गोल्डन ब्राउन हो आपने इसको निकाल लेना है, नहीं तो और ब्लैक हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, अब हम इसे रखेंगे 1 कप बॉइलिंग वाटर में और हम इसे कवर कर देंगे मीडियम फ्लेम पे। अभी हमारी पुडिंग बिल्कुल लिक्विड है, तो इसे हमने मेक श्योर करना है ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाए एक पुडिंग की तरह, ताकि लिक्विड ना रहे। और जब ये रेडी होगी हमने इसको निकाल लेना है। अगर आप चेक करना चाहें कि अगर रेडी है या नहीं, तो आप एक टूथपिक इंसर्ट करके देख सकते हैं। अगर वो क्लीन आए तो इसका मतलब है रेडी है। अब ये हमने अपनी पुडिंग निकाल ली है रेफ्रिजरेट करने के बाद। हमने रेफ्रिजरेट किया इसको 2 आवर्स के लिए।